हार्ट बीट मिसिंग जब तो लुक में हिंदी आई, लव तेरा बेबी मुझे टेक मी टू द स्काई। हाय गाइस, तो कैसे हो आप? आई होप अच्छे होंगे। आपने बहुत जगह पर देखा हो कोई इमेज के ऊपर म्यूजिक का लिरिक्स मूव करते रहते हैं। वो बनाना बहुत इजी है। आपके पास उस गाने का ब्लैक स्क्रीन होना चाहिए या ग्रीन स्क्रीन होना चाहिए, दोनों में से कोई एक होगा, बस आप आराम से बना लीजिएगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप कोई भी गाने का ब्लैक स्क्रीन चाहते हैं तो बस कुछ नहीं, आप यूट्यूब पर जो भी गाना का ब्लैक स्क्रीन चाहिए वो आप लिख दीजिए यूट्यूब पर। आपको आराम से बड़ी आराम से हर एक गाने का लगभग मिल ही जाएगा। और जिस गाने का नहीं मिला आप मुझे बताया, मैं उसका बना दूंगा। तो चलिए शुरू करते बिना कोई टाइम पास के। हाँ, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, हो सके तो लाइक भी कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बस आपके पास काइनमास्टर होना जरूरी है। काइनमास्टर आप डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद आपको एक इमेज लेना, जो भी गाना यूज़ करना उसका ब्लैक स्क्रीन या ग्रीन स्क्रीन। तो भाई लोग, आपको सबसे पहले काइनमास्टर ओपन कर लेना है। काइनमास्टर ओपन करने के बाद आपको 16:9 रेशियो का एक फ्रेम ले लेना है। फ्रेम लेने के बाद आपको एक बैकग्राउंड ब्लैक चूज कर लेना है। फ्रेम जो ओपन कीजिएगा, मीडिया में जाइएगा। मीडिया में क्लिक करने के बाद बैकग्राउंड आएगा। बैकग्राउंड को क्लिक करने के बाद आपको ब्लैक बैकग्राउंड लेना है। ब्लैक बैकग्राउंड का लेंथ उसका आपको 30 सेकंड रख लेना। अगर ये टिकटॉक के लिए यूज़ करो तो 15 सेकंड रख लीजिए। वो आपके ऊपर निर्भर, आप कितना सेकंड का यूज़ करना चाहते हैं। जब आपका लेंथ कंप्लीट हो जाए तो राइट क्लिक करने के बाद फिर से आपको लेयर वाला ऑप्शन में जाना है। लेयर वाला ऑप्शन में जाकर जो भी इमेज आपको यूज़ करना है वो इमेज पर क्लिक करें। लेयर वाला ऑप्शन जाकर जो भी इमेज आपको यूज़ करना है वो इमेज पर जाइएगा। आप इमेज को आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको इमेज को सेट कर लेना है अपने फ्रेम के अनुसार। तो सबसे पहले मैं एक इमेज लेता हूँ। इमेज यहाँ पर, हाँ मैंने ये ले लिया। उसके स्प्लिट के ऑप्शन में जाके फुल कर लेना। फुल करने के बाद आपको फोटो को एडजस्ट कर लीजिएगा। एडजस्ट करने के बाद आपको अच्छा से इमेज को एडजस्ट कर लेना है। मैं यहाँ पर कर रहा हूँ एडजस्टिंग। जब आपका इमेज एडजस्ट हो जाए तब आप इमेज का कलर को हल्का आपका इमेज के कलर को हल्का ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो पहले इमेज के लेंथ को आपको बैकग्राउंड की लेंथ के साथ मैच कर देना है। मैच करने के बाद इमेज के कलर को थोड़ा चेंज कर सकते हैं, वो आपके इमेज के अनुसार। मैं यहाँ पर अपने इमेज का लाइट थोड़ा बढ़ाना चाहता हूँ, तो कुछ नहीं, कलर एडजस्टमेंट में जाकर सबसे लास्ट वाला उसको थोड़ा बढ़ा दूंगा, जिससे मेरा वीडियो इमेज का जो लाइट है वो बढ़ जाएगा। आपको ज़्यादा भी नहीं बढ़ाना है, इससे अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए लिमिटेड बढ़ाना है आपके इमेज के हिसाब से। जो भी आपका इमेज जिस टाइप का हो, उसके लेयर वाला ऑप्शन में जाके जो आपको ब्लैक बैकग्राउंड ब्लैक स्क्रीन वीडियो डाउनलोड किया है वो आपको ले लेना है। मैंने यहाँ पर ये वाला डाउनलोड किया है। आपको जो भी ब्लैक स्क्रीन वीडियो गाने का यूज़ करना है वो आप डाल लीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर फुल कर लेना। फुल करने के बाद वही वीडियो पर क्लिक कीजिएगा, ब्लैक स्क्रीन वीडियो पर। जो उसके ब्लेंडिंग का ऑप्शन नीचे आएगा, ब्लेंडिंग का ऑप्शन में जाके स्क्रीन पर क्लिक कर दीजिएगा, जिससे आपका ब्लैक स्क्रीन वीडियो ब्लैक सब हट जाएगा, लिरिक्स सिर्फ वहाँ पर रह जाएगा। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा चालू करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर ये देखिए, ब्लैक सब हट गया हुआ है, सिर्फ लिरिक्स चल रहा है। तो बहुत आसान है, बस आपको ब्लैक स्क्रीन वीडियो को इमेज के ऊपर लाकर उसको ब्लेंडिंग में जाके स्क्रीन कर देना है। तो बस यहाँ मेरा वीडियो पूरी तरह बन के तैयार हो चुका है। अगर कुछ समझ में ना आया तो कमेंट में आप बता सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब जरूर ना। तो मिलते हैं, बाय बाय, सी यू टुमारो अगले वीडियो में।